ये सवेरे 5:30 या पौने 6 के आसपास मेरे पास पड़ोस का फ़ोन आया था सामने से कि अंकल ये पाइपलाइन टूट गई और पूरा रोड पे पानी है, एक वैन फंस चुकी है। फिर मैंने हाथों हाथ, मेरी वाइफ ने व्हाट्सएप पे सुनीता चौहान, उसने एक्सीएन को और इनको एईएन को फ़ोन किया, जिसमें मैडम मीना ने उठा लिया था फ़ोन। फिर इसका पानी बंद करवाया। ये कंडीशन है कि दोनों तरफ रोड क्षतिग्रस्त हो चुकी है। कम से कम 20-20 फुट के खड्डे हो गए और बिजली के खंभे भी गिर चुके हैं। ये बहुत बड़ा हादसा होता हुआ बचा है। ये पाइपलाइन तीसरी बार टूटी है, आदेश नगर से लेके आडी पुलिया तक। ये तीसरी बार पाइपलाइन टूट चुकी है। ये कंडीशन है और ये प्रेशर से पुरानी लाइन है, इसको कैसे ठीक किया जाए, ये एक्शन साहब भी आ चुके हैं और वो लोग अपनी टीम को बुला रहे हैं नसीराबाद से।